शिव पुराणाचा आज तिसऱ्या वर्षी सुरू आहे या तिसऱ्या वर्षी ग्रंथ राज्याने सुरुवात होते तरी सर्व गावकऱ्यांनी या पारायणाचा अवश्य लाभ घ्यावा रात्री एक आठ वाजता शिव महापुरा सकाळ सुरुवात होणारे तरी सर्व गावकऱ्यांनी सकाळ सहन करण्यासाठी हाजर व्हायचे सर्वांना नभरावे चला जय जय नंदनाते तेरा बलवान तू ही जगनारायण आलो चले उपकेले पूर्ण प्रियavana तुका हां हां नितन्त्र जं प्रयास करेंगे और जब तक हम अपनी बुराइयां ही नहीं देख पाते तब तक हम दुनिया को चाहे जितना सुधारने का प्रयास करें कभी दुनिया नहीं सुधर सकती क्योंकि सुधार की शुरुआत खुद से होती है, पहले खुद को सुधार लिया जाए और जिसने खुद को सुधारा उसका उदाहरण हुआ है जिसने खुद को सुधार लिया उसके द्वारा दुनिया भी सुधर गई अधिक से अधिक प्रयास तो ने यही किया कि खुद के मन को सुधार लिया जाए खुद को सुधार लिया जाए और कैसे सुधारा कि इस मन को उन्होंने भगवान के चरणों में लगा दिया भगवान में लगा दिया और यही इस महाराज ने चंचुला को बात बताई है कि अपने मन को सुधार लो ये कर रहा है लेकिन वो निश्चिंत नहीं होता तो वास्तव में भीतर से बेचैन होता है उसे बाहर से भले दुनिया को दिखा दे बड़ा ढीम लेकिन भीतर से बेचैनी उसका पीछा नहीं छोड़ तो भीतर से अच्छा बनना है तो जीवन में भक्ति एक ऐसा गुण है कि जिसके द्वारा व्यक्ति सहज अच्छा हो जाता सहज से दुर्व्यसन छूट जाते हैं सहज में अच्छाई ही अपने हृदय में घर कर जाती है और दुनिया देखे चाहे ना देखे दुनिया बोले चाहे ना बोले लेकिन अपने मन में हमेशा समाधान रहता है आप यदि भक्ति करते हो तो आपका मन समाधानी और संतुष्ट रहेगा और समाधान संतुष्टि ऐसी चीज है कि जो लाखों करोड़ों रुपए से भी खरीदी नहीं जा सकती आप चाहे लाखों कमा सकते हो करोड़ों कमा सकते हो लेकिन करोड़ों कमा के भी आप समाधान या संतुष्टि नहीं पा सकते समाधान और संतुष्टि अलग चीज है कमाई अलग चीज है रुपया धन प्रतिष्ठा समृद्धि वो अलग चीज है लेकिन सुख समाधान संतुष्टि चीज और सुख समाधान संतुष्टि भीतर की चीज है और समृद्धि आदि वो बाहर की चीजें हैं बाहर की चीजों से आप भीतर से संतुष्ट होना चाहते हो भीतर से सुखी होना चाहते हो तो बाहर की चीजें आपको कभी भी पूर्ण संतुष्ट पूर्ण और पूर्ण समाधानी कर नहीं सकती आपका भीतर की विचार आपको पूर्ण संतुष्ट पूर्ण तृप्त और पूर्ण सुखी कर सकती है के द्वारा भगवान के चिंतन के द्वारा ये विचारधारा समझ में परिवर्तित होती है यानी सकारात्मक होती है और है तो एक ही मूर्ति की पूजा ना करें अनेक मूर्ति संपन्न सर्वान कामान वापया कि अपना गृहस्थ धर्म सुखी करना है तो अनेक मूर्ति ये जो है पंचमूर्ति सनातन धर्म के जो पाक देव है तो उस दम से वो कृपा करता है और उनकी कृपा प्राप्त करके हम सुख संपन्न जीवन जी सकते हैं तो नियम है शंख द्वयम शंख पवित्र है लेकिन भगवान शिव की पूजा में वो वर्जित है जैसे भगवान विष्णु की पूजा में तुलसी पवित्र है लेकिन गणेश पूजा में तुलसी वर्जित है गणेश जी को तुलसी पत्र आदि नहीं चढ़ाया जाता ऐसे ही भगवान शिव की पूजा में शंख आदि का उपयोग नहीं किया जाता शंख उनसे दूर ही होना चाहिए सूर्या भगवान भी एक ही होने चाहिए दो नहीं होनी चाहिए और देवी मूर्ति है तो तीन नहीं होनी चाहिए तीन देवी तीन मूर्ति नहीं होनी चाहिए देवी एक या दो आप पूजन कर सकते हैं एक को देवी एक माता भगवती तीन मूर्ति जहाँ होती है तो वहाँ भी वर्जित बताया गया है चक्र द्वारका या याच माध्यमातून त्यांनी या ठिकाणी कार्यक्रम सुरू केलेला आहे खरोखर दोन वर्ष आम्ही बघितलं गावातील भाविकांनी बघितलं असा छानसा कार्यक्रम आणि बऱ्याच गावातील कष्टकरी असेल गरीब असेल अशांना दूर दूर जाता येत नाही पण आपल्या गावातच एक आध्यात्मिकची सेवा देणारे गोकुळ भाऊ त्यांचे भाऊ सुखलाल भाऊ आणि त्यांना साथ देणारे सर्व ग्रामस्थ त्यांच्या वतीनं हा कार्यक्रम पार पडतोय खरोखर गावाच्या वतीने त्यांना धन्यवाद देऊ आणि या कार्यक्रमाचे प्रमुख शिवकथा हिरणजी महाराज परमपूज्य योगी हिरणजी महाराज आपल्या समोर या ठिकाणी आहेतच आणि त्यांना साथ देण्यासाठी या ठिकाणी संगीतमय मग प्रशांत सर असेल त्या ताई असेल आणि आमच्या गावातील त्या ठिकाणी समोरच आता व्यासपीठ बसलेले आहेत रेखा ताई यांची साथ त्या ठिकाणी अगदी मोलाचे असणार आहेत आपण सर्वजण त्यांना भरभरून सहकार्य करून त्या मन शुद्धी होती मन शांती मिळते आचार विचार चांगले सुधारतात आणि तेच हे राजू राजोबा भाऊसिंग लालचंद राजवाल वडील यांच्या पुण्यस्मरणार्थ या ठिकाणी कथेचे आयोजन करतात